देखो भाई 130 का सेक्शन था, अभी 100। सो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल साइदुल ब्लॉग्स। तो गाइस अभी फ़िलहाल जा रहा हूँ गैरेज पे, जहाँ पे मेरा एक दोस्त अपने बाइक का पीछे का टायर चेंज करने वाला है। तो उस वजह मतलब उसके लिए जा रहा हूँ। तो वहाँ से कहीं और जाने का प्लान है, तो देखते हैं वहाँ से कहाँ जाते हैं। तो आप लोग बने रहिए, वहाँ पे जाते हैं। अपने दोस्त का पीछे वाला टायर मतलब बाइक का पीछे वाला टायर है, उसको चेंज कराते, उसके बाद कहाँ जाते हैं ना जाते हैं वो आप लोगों को इस वीडियो में दिखेगा। तो फिलहाल के लिए बने रहिए और थोड़ा बहुत देखते रहिए मैं क्या करता हूँ, कैसे बाइक चलाता हूँ। और ये साइड का जो हैंडल है ना, ये थोड़ा सा बैंड हो चुका है। हैंडल एक ही है लेकिन साइड थोड़ा सा बैंड है। अभी जाके देखते हैं उसको सही करवा पाते हैं या नहीं। तो गाइस और थोड़ा ही दूर है वो जो मेरा दोस्त का गैरेज है, जहाँ पे हम लोग बाइक ठीक करते हैं। तो ज़्यादा दूर नहीं है, तो पहुँचते हैं अभी। आप लोग देखते रहिए। तो पहुँच चुके हैं अभी, ये रहा। तो ये डोमी 250 इसका अभी टायर चेंज करेगा। को एपेलो गाइस কত সেকশন 150 সাইড डोमी ओनर गाइस। नहीं तो इसको पीछे लगाना पड़ेगा। चेक करो जरा। हाँ 130 125 ओ बाद में ठीक कर देगा, छोड़ो। चच्चा किधर गए हो चच्चा? हाँ तो गाइस इसमें अभी टायर इंस्टॉल करेंगे। तो पहले इसको लगाया एलॉय व्हील में, अभी इस बाइक में लगाएंगे। तो देखो भाई 130 का सेक्शन था, अभी 150 बना दिया इसने। तो 250 में 150 ठीक है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, ज़्यादा छोटा भी नहीं है। तो अभी देखते हैं, आप लोग बने रहिए। और एक दोस्त का बाइक इसको इसके एग्जॉस्ट चेंज करेगा। तो इसका एग्जॉस्ट मतलब स्टॉक ही लगेगा, उसका डीपी कलर कटा हुआ रहेगा। हेलो बुलान साइड आओ, देख कर दो। ले दो लो।
तो गाइस वहाँ पे काम हो चुका है, अभी ऐसे जा रहे हैं हम लोग। तो कहाँ जाते हैं पता नहीं, लेकिन जाएंगे तो कहीं ना कहीं। बहुत सारे बाइक है, तो इसमें से मेरा बाइक सबसे मस्त है भाई माइलेज में। तो अभी सब लोग आ चुके हैं एक साथ, तो अभी जा रहे हैं अपना एक जगह है जहाँ पे हम लोग फ़िलहाल के टाइम पे ज़्यादातर अड्डा वहाँ पे मतलब फ़ोटो शूट वीडियो शूट करते हैं। तो एक हिसाब से बोल सकते हैं कि वहाँ पे हम लोग अड्डा मारते हैं। तो क्या था, हाँ। अब छोड़ दो। तो गैस अभी सब लोग एक साथ आ चुके हैं, और एक मतलब और दो लोग थे जो फ़िलहाल के टाइम पे नहीं है। सो वो दो लोग आगे चले गए या पीछे है पता नहीं, लेकिन हम 5 लोग एक साथ है। तो उसका पेट्रोल ख़त्म हो चुका है, अभी उसको ठेल के ले जाना पड़ेगा। रोशी होता तो मैं इसको बांध के ले जा सकता था, लेकिन पैरों से मुझे हिम्मत ही नहीं होगा कि मैं पैरों से ठेल पाऊँ उसे। धक्का दो, पैरों से धक्का दे दो। हो चलो अभी हम लोग ऐसे चलते हैं, वो लोग आएंगे। ज़्यादा तेज़ नहीं जाएंगे, धीरे धीरे जाएंगे, क्योंकि भाई मेरे बाइक में भी फिलहाल पेट्रोल नहीं है। सो मैं सुबह कॉलेज जाने के टाइम पे 60 का भराया था, अभी फ़िलहाल चला लिया 60 के हिसाब से। मुझे 30-35 ऐसा मिल सकता है, लेकिन पता नहीं कितना चलेगा। चलो अपने डेस्टिनेशन पर जाके आप लोगों से मुलाकात करते हैं।